एक चिड़िया थी, उसका नाम चिंची था। एक दिन की बात है कि चिंची चिड़िया गाय के पास बैठी थी और वो दाने चुग चुग कर खा रही थी। फिर क्या हुआ कि अचानक गाय ने गोबर कर दिया और चिड़िया उस गोबर में डूब गई और उड़ ना सकी। उसके बाद चिंची चिड़िया ने देखा कि एक कुत्ता आ रहा है और चिंची चिड़िया ने सोचा कि क्यों ना मैं कुत्ते को मदद के लिए पुकारूं। तो चिंची चिड़िया ने कुत्ते को मदद के लिए कहा और कुत्ते ने जवाब दिया, मैं तुम्हारी मदद करूंगा पर मेरी एक शर्त। और चिंची चिड़िया ने जवाब दिया कि कौन सी शर्त है। कुत्ते ने फिर जवाब दिया कि मैं तुम्हें निकालूंगा पर उसके बाद तुमको खाऊंगा। चिड़िया ने कहा, मुझे मंजूर है, पहले तुम मुझे निकालो फिर बाद में खा लेना। कुत्ते ने चिड़िया को गोबर से बाहर निकाला और चिड़िया ने कहा कि पहले मुझे धो लो बाद में खा लेना। कुत्ते ने जवाब दिया कि चलो ठीक है, पहले मैं तुम्हें धो लेता हूँ बाद में खाऊंगा। और फिर चिड़िया उड़ने लगी, नील की तरफ जाने लगी। कुत्ता भी उसके पीछे दौड़ता दौड़ता हुआ आने लगा। फिर चिंची चिड़िया नदी में नहा रही थी और कुत्ता उसको देख रहा था। फिर क्या हुआ कि चिंची चिड़िया नदी से नहाकर बाहर निकली और कुत्ते ने कहा, क्या तुम तैयार हो? अब मैं तुझे खाना चाहता हूँ। चिड़िया ने जवाब दिया कि पहले मुझे सूखने तो दो। कुत्ते ने जवाब दिया, चलो ठीक है। उसके बाद चिंची चिड़िया धूप में जाकर खड़ी हो गई और कुत्ता उसको देख रहा था। फिर क्या हुआ कि चिंची चिड़िया अचानक वहां से उड़ गई और अपने बच्चों के पास चली गई और उनको दाना खिलाने लगी। और क्या हुआ कि कुत्ता बेचारा देखता ही रह गया।